हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आपका दोस्त शैलेश आपके लिए फिर से एक महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया है, जिसका इंतज़ार बहुत कैंडिडेट को था, जो सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2019 के पीएसटी यानी फिज़िकल परीक्षा को पास किया। उनके लिए यह वीडियो बहुत ही खास है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। और एक बात बता देना चाहते हैं इस चैनल के माध्यम से, यह चैनल आपको सबसे पहले आपका एग्ज़ाम डेट, एडमिट कार्ड कब जारी होगा, एग्ज़ाम का रिज़ल्ट, टाइपिंग का डेट, टाइपिंग एडमिट कार्ड, टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट, आपका मेडिकल, री मेडिकल, आपका ज्वाइनिंग, ट्रेनिंग तक आपके साथ रहेगा। इसलिए आप लोग वीडियो को ज़रूर देखें शुरू से अंत तक, और लाइक, सब्सक्राइब एवं अपने दोस्तों के साथ साझा करें। यह वीडियो जो आधारित है वो एग्ज़ाम में होने वाले जो कैंडिडेट को कठिनाई है, जिनके बारे में उनको जानकारी नहीं होता है, उसके आधारित है। आप लोग ज़रूर देखें इस वीडियो को। इसमें आपको पूरा बताया गया कि आपके एग्ज़ाम में क्या क्या आएगा, कैसे आएगा, क्या रणनीति से आप तैयारी करेंगे जो आप एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लाएंगे। मैं शुरू से आपको बताऊंगा, बस आप शुरू से अंत तक वीडियो को ज़रूर देखें। जो ज़रूरी बातें हैं, ये जो भी इसमें आपको पॉइंट दिख रहा है वो सारे हमारे कमेंट बॉक्स से लिए गए हैं। कि हमारे कमेंट बॉक्स में ये सारे कमेंट थे, सभी पूछ रहे थे, बहुत सारे मैसेज भी किए थे। उन्होंने भी पूछ रखा था कि सर पेपर ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, पेपर कितने अंक का होगा, पेपर में कितने भाग होंगे, प्रत्येक भाग कितने अंक का होगा, समय कितना होगा, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। ये सारे चीज़ों को लेके कैंडिडेट बहुत ही कन्फ्यूज़न में रहते हैं और फ्री माइंड से तैयारी नहीं कर पाते हैं। इसलिए कुछ भी कन्फ्यूज़न में रहना नहीं है, आपको हम स्टेप बाय स्टेप पूरा जानकारी देंगे। आप शुरू से अंत तक वीडियो को देखते रहिए। और अगर कुछ कमी रह जाए या आपके मन में कोई और सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप अपने मन में ना रखें, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसका जवाब देंगे। आपके कमेंट का रिप्लाई मिलेगा, उस पर वीडियो बनाएंगे, पूरा डिटेल्स बताएंगे, आपका जो भी कन्फ्यूज़न है उसे क्लियर करेंगे। ये जो क्वेश्चन है ये सारे कमेंट बॉक्स से ही लिए गए हैं, इसलिए आप भी अपने मन में कोई भी सवाल ना रखें। ऐसा ना हो क्या उसके वजह से आपको एग्ज़ाम में हानि उठाना पड़े। ये छोटा सा बात है जिसका जानकारी मैं आपको बहुत ही अच्छे से दूंगा। आपके मन में एक भी डाउट नहीं रहेगा कि पेपर ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, कब होगा, पेपर जो हम देने जाएंगे तो हमारे साथ क्या क्या लेकर जाना है, कितने बजे गेट में एंट्री होगा, क्या क्या प्रोसीजर होता है पेपर देने के समय में, पेपर कितने अंक का होगा, पेपर जो कितने पार्ट में आएंगे, प्रत्येक भाग कितने अंक का होगा, हमारा जो पेपर देने का समय है वो अधिकतम समय कितना है, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। ये सब अगर आप एग्ज़ाम सेंटर में बैठकर सोचेंगे तब तो फिर मुश्किल है आपके लिए। ये सारे कन्फ्यूज़न आपको एग्ज़ाम देने से पहले ही ख़त्म करना ज़रूरी है। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी दूंगा। और ये दोस्त आपका पूरा, जब तक आप ज्वाइन नहीं कर लेते हैं तब तक ये आपके साथ रहेगा, ये हमारा वादा है। आप प्रश्न नंबर 1 जो हमने देखा था ज़रूरी बातों में, वो देखिए। क्या पहला जो प्रश्न था, परीक्षा ऑनलाइन या ऑफलाइन होगा। तो आपको दोस्तों बता देना चाहते हैं, क्या सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, उसी को हम लोग सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल क्लर्क कहते हैं। ऐसे आप जब सीआईएसएफ में जाएंगे तो वहाँ पे हवलदार कहा जाता है। इसका जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। तो एक कन्फ्यूज़न आपका यहीं पे ख़त्म हो गया, क्या ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। ये आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए। जब भी आज तक सीआईएसएफ ने एग्ज़ाम लिया है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का, क्लर्क का, या फिर जो नोटिफिकेशन भी जारी किया है, जो आपने एडमिट कार्ड
में देखा होगा, जो आपने फॉर्म भरने के टाइम जो नोटिफिकेशन था ऑफिशियल CI का, उसमें क्लियर दिया हुआ था कि जो लिखित परीक्षा होगा वो ऑफलाइन होगा। प्रश्न संख्या जो दूसरा है वो है पेपर, जो आपका एग्ज़ाम का क्वेश्चन आएगा उसमें कुल अंक, अधिकतम अंक कितने होंगे और प्रश्नों के संख्या, कितने प्रश्न होंगे, कितने अंक होंगे उसमें। तो उस पे ये दूसरा का जो आंसर है वो है उत्तर, कुल 100 अंक का आपका एग्ज़ाम होगा और 100 प्रश्न रहेंगे, मतलब 100 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, 100 क्वेश्चन रहेंगे, एक अर्थात 1 अंक का 1 क्वेश्चन। ये भी दूसरा भी आपको जवाब आसानी से मिल गया। आप ऐसा ना सोचें क्या हमारा एक क्वेश्चन है उस पर 4 मार्क्स मिलेंगे, ऐसा नहीं है। आप अगर एक क्वेश्चन पे 1 मार्क्स है आपके लिए। अब हम जो तीसरा क्वेश्चन है वो आपके लिए ये है कि पेपर में कुल कितने भाग होंगे। इसमें मैंने जो हमारा क्वेश्चन था उसमें क्वेश्चन नंबर 3 और 4 दोनों को जोड़ा है। इसमें है क्या पेपर में कुल कितने भाग होंगे और प्रत्येक भाग कितने कितने प्रश्नों का होगा। तो आपको बता देते हैं कि पेपर में कुल 4 भाग होंगे, हिंदी या अंग्रेजी। जो हिंदी माध्यम का स्टूडेंट है, जिन्हें हिंदी आता है अच्छा से, वो हिंदी को हल करे, जिसको अंग्रेज़ी आता है वो अंग्रेज़ी को हल करे। इसमें कोई आपको एक ही हल करना है। गणित, रीजनिंग, समान अध्ययन, मतलब GK GS, ये तो बहुत बड़ा सब्जेक्ट होता है, इसका भी डिटेल्स आपको हम बताएंगे आगे। सभी भाग के प्रश्नों का संख्या 25 होगा, सभी भाग के अंकों का संख्या 25 होगा। यही है एग्ज़ाम में आपके जो 4 भाग हैं वो पूरा आपको इसमें क्लियर हो गया होगा कि हमारे एग्ज़ाम में जो आने वाले क्वेश्चन हैं वो 100 हैं, 4 भाग में डिवाइड है। वो फर्स्ट भाग हिंदी या अंग्रेज़ी, कोई आपको एक ही हल करना है, आपका जो भी फेवरेट है, जो आप जानते हैं। ऐसा नहीं कि आप 5 हिंदी में कर दिए, 6 नंबर से आप अंग्रेज़ी में स्टार्ट कर दिए, तब वो गलत है। आपका एक ही माना जाएगा। जब आप OMR शीट भरेंगे वहीं पे एक कॉलम रहता है, क्या आप इंग्लिश में हल करना चाहते हैं या हिंदी में, तो आप जो भी वहाँ पे कलर करेंगे आपका वही मान्य होगा। और जब हम कॉपी जांच होता है तो आपका देखा जाएगा कि कैंडिडेट के द्वारा कौन सा हल किया गया, हिंदी प्रश्नों को हल किया है या अंग्रेजी प्रश्नों को। गणित सभी के लिए है, रीजनिंग सभी के लिए है, GK GS सभी के लिए है। अब प्रश्न नंबर 5 है कि परीक्षा में समय। इसका उत्तर है परीक्षा में समय 2 घंटे। आपको 2 आवर्स का टाइम दिया जाएगा। 100 क्वेश्चन है आपके पास, तो ये रणनीति आपको तैयार करना है। इसका जानकारी हम देंगे कि कैसे रणनीति तैयार करना है। क्या 100 क्वेश्चन है आपके पास और 2 घंटे हैं, यानी 120 मिनट है। मतलब अगर 1 मिनट में एक क्वेश्चन बनाते फिर भी आपके पास 20 मिनट एक्स्ट्रा आता है। तो ये रणनीति बना के आप लोग तैयारी करें। बिल्कुल बिना रणनीति का अभी कुछ भी पॉसिबल नहीं है, इसलिए आप लोग बाद में ना पछताए, ऐसा जो अभ्यास है पहले से करते रहे। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है क्या CISF के एग्ज़ाम में, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। तो आपको बता देते हैं क्या CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। जी बिल्कुल, नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। आप लोग बिल्कुल ही दिमाग से निकाल ले, ऐसा डर के ना क्वेश्चन बनाए। पहले तो जो रणनीति रहेगा आपका क्वेश्चन बनाने का, उसमें आप ज़्यादातर मैक्सिमम सही बनाने का कोशिश करें। जब आपके पास लास्ट समय बचे, ऐसा क्वेश्चन जो आपसे हल नहीं हो पाया, जिसका आंसर आप जानते ही नहीं हैं, उस क्वेश्चन को आप सबसे लास्ट में टच करें और फिर नेगेटिव मार्किंग नहीं होने का फ़ायदा उठाए
और आप उनको कलर कर दें। अगर आपका किस्मत अच्छा है, भाग्य अच्छा है, क्वेश्चन सही हो जाए तो आपके लिए बहुत अच्छा। ऐसा होगा आपका परीक्षा का पूरा पैटर्न। आपका जो सिलेबस होगा वो बिल्कुल 100 क्वेश्चन का आएगा, 100 मार्क्स रहेगा, 4 पार्ट में डिवाइड रहेगा। अभी भी अगर कोई कन्फ्यूज़न बचा है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछें, हम उसका जवाब देंगे। रणनीति बनाकर भाई आप लोग एग्ज़ाम का तैयारी करें, किस पार्ट में कितना मार्क्स लाना है, क्योंकि मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ। क्या आपको फाइनल सेलेक्ट होना है अगर सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में, तो आपको 85 प्लस 85 प्लस नंबर लाना पड़ेगा, चाहे आप कोई भी कैटेगरी के हो। मैं फाइनल सिलेक्शन का बात कर रहा हूँ। आप टाइपिंग दे सकते हो, आपका 75 प्लस आएगा, आप टाइपिंग देने के हकदार हो, लेकिन टाइपिंग का पास करने से भी आपको कोई फ़ायदा नहीं है अगर आपका 85 प्लस नंबर नहीं है तो। नेक्स्ट अगला वीडियो जो होगा उसमें बताया जाएगा आपको क्या 85 नहीं, मैं 88 का टारगेट लेकर अपने वीडियो के माध्यम से जो भी फिज़िकल पास हैं उनको बताएंगे, जो एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं उनको बताएंगे क्या 88 प्लस अंक कैसे लाए, इसका फार्मूला बताएंगे। किस पार्ट का क्वेश्चन आप हल करें, हिंदी इंग्लिश में कितने क्वेश्चन हल करें, मैथ में कितने क्वेश्चन हल करें, रीजनिंग में कितने, मानसिक क्षमता जो है वो उस पार्ट में आप कितने क्वेश्चन को हल करें, जीके जीएस में कितने क्वेश्चन को हल करें। तो आप लोग ज़रूर मेरा अगला वीडियो देखें। इसमें अगर मेरे कहे अनुसार आपने तैयारी किया और उसी के अनुसार आपने एग्ज़ाम भी दिया, उतना ही क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, हो सके आप ज़्यादा तेज़ हैं पढ़ने में, आपका तैयारी बहुत अच्छा है, तो आप उससे ज़्यादा भी ला दें तो आपके लिए बहुत अच्छा है। और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल कोई भी जानकारी हो, मैंने शुरू में ही बताया, एग्ज़ाम से लेके आपके ट्रेनिंग के बीच का जो भी प्रोसीजर है बीच का, वो सबसे पहले मेरे चैनल के द्वारा ही आपको बताया जाएगा। आप लोग वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ साझा करें, इससे मेरा भी मनोबल बढ़ा रहेगा कि हाँ भाई आप लोग वीडियो को देख रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है, कमेंट कर रहे हैं। आपके मन में अगर क्वेश्चन है और कोई जानकारी चाहिए, सिर्फ एग्ज़ाम के लिए नहीं, आपको टाइपिंग के लिए, मैं टाइपिंग एक्सपर्ट हूँ, इंग्लिश हिंदी दोनों टाइपिंग हमारा सबसे बेस्ट है। आप मेरा प्रीवियस वीडियो देखिए, उसमें आपको टाइपिंग का वीडियो मिलेगा। अभी नेक्स्ट भी मैं टाइपिंग के क्लासेस स्टार्ट करने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा बताऊँगा। हमारा स्पीड देखिए आप, पिछले वीडियो में आपके सामने लाइव टाइपिंग करके दिखाऊँगा नेक्स्ट वीडियो में कि हमारा स्पीड क्या है। इसलिए एग्ज़ाम, टाइपिंग, मेडिकल हर जगह आपके साथ ही रहूँगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगला वीडियो देखना ना भूलें। इसलिए महत्वपूर्ण है अगला वीडियो, क्योंकि उसमें एग्ज़ाम में 85 प्लस नंबर लाने का रणनीति है कि किस पार्ट में आप नंबर लाएंगे। जैसे मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ कि 25 नंबर्स का मैथ्स है, अगर आप 25 नंबर्स में 25 लेकर आ जाते हैं, रीजनिंग 25 नंबर का, अगर उसमें 25 में 24 लेके आ जाते हैं, तो इस तरह हम बताएंगे कि क्या आपको लेके चलना है। आपका साथ बस एग्ज़ाम तक ही नहीं बल्कि टाइपिंग, फाइनल मेरिट, मेडिकल, जॉइनिंग, ट्रेनिंग तक आपके साथ रहूँगा। आप लोग मेरा साथ दें और मेरा मनोबल को उच्च बनाए। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ वीडियो को साझा करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो टाइपिंग पे भी आधारित होगा। मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा, कौन सा टाइपिंग आसान है, इंग्लिश टाइपिंग आसान है, हिंदी टाइपिंग आसान है, इंग्लिश में कितना स्पीड चाहिए, हिंदी में कितना स्पीड चाहिए, किस तरह हम टाइपिंग करें, कहाँ बैठ के करें, टाइपिंग प्रैक्टिस मटेरियल क्या हो हमारा, ये पूरा जानकारी दूंगा। और ख़ुद से अपना लाइव टाइपिंग दिखाऊंगा, आपको लाइव बताऊंगा कि ऐसे हाथ रखे आप, किस ढंग से कौन सा की यूज़ करना है, हमें इंटर कहाँ होता है, टैब का यूज़ कहाँ करते हैं, हमें बैक स्पेस यूज करना है या नहीं करना है। सीआईएसएफ के द्वारा जो
आपका टाइपिंग होगा वो कैसा होगा, ये सारी बातें बताएंगे। शुरू से अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।